मैं डॉक्टर संजय कुमार मिश्रा फ्रॉम पटना। आज आप लोगों को स्टैमरिंग के बारे में जो कोड मैनेजमेंट का उपाय है उसके बारे में मैं कुछ बताना चाहता हूँ। इसके पहले एक वीडियो में मैंने बताया था कि कैसे किस प्रकार से अक्सर स्टैमरर को देखने में ऐसा आता है कि उसको हमेशा सर्दी खांसी बना रहता है, कफ एंड कोल्ड हमेशा रहता है, हमेशा नाक जाम रहता है, बार बार उसको सर्दी हो जाता है, रनिंग नोज रहता है, कफ का बीमारी रहता है। एक्चुअली में ये एकदम कंप्लीटली साइंटिफिक है। ये आयुर्वेद के अनुसार स्टैमरिंग मैंने कई बार अपने वीडियो में पिछला वीडियो में बताया है कि ये एक बात कफज डिजीज है, बीमारी है और कफ का इसमें बहुत मेजर रोल है। तो सर्दी का समय जैसे ही आता है तो जैसे ही मौसम चेंज होता है तो उसमें कफ बढ़ने का बहुत चांस रहता है। सर्दी अचानक उसमें हो जाता है, नाक से पानी गिरने लगता है, कफ बढ़ जाता है, खांसी होने लगता है और नाक अक्सर देखा जाता है कि वो जाम रहता है। ऐसे तो जनरली सारे स्टैमरर को ऐसा देखा जाता है कि उसको कफ का बीमारी रहता है, कफ ज्यादा बढ़ा रहता है और सर्दी में और थोड़ा सा बढ़ जाता है। तो ऐसे कंडीशन में हम देखते हैं और देखते आ रहे हैं कि ये स्टैमरिंग भी थोड़ा बहुत बढ़ जाता है। तो फिर स्टैमरर को फिर चिंता होने लगता है कि मेरा स्टैमरिंग एकदम ठीक हो गया था, एकदम गर्मी में बहुत कम हो गया था, अब थोड़ा सा बढ़ गया। ये इसमें कोई चिंता करने की बात नहीं है दोस्तों। जस्ट थोड़ा सा प्रिकॉशन रखने की जरूरत है। प्रिकॉशन मतलब ये कि जैसे ही आपको लगे कि आपका नोज ब्लॉक है, आप बढ़िया से ब्रीदिंग एक्सरसाइज नहीं कर पा रहे हैं जो मैंने बताया है 3 तरीका का, तो उसमें आपको करना क्या है कि 2 ड्रॉप मस्टर्ड ऑयल सुबह में ब्रीदिंग एक्सरसाइज करने के 10 मिनट पहले दोनों नाक में 2-2 ड्रॉप मस्टर्ड ऑयल डाल लीजिए, हल्का सा खींची भीतर की तरफ खींच लीजिए, नाक आपका एकदम क्लियर हो जाएगा। 2-3 दिन डालिएगा, वो सर्दी एकदम ठीक हो जाता है, रनिंग नोज ठीक हो जाता है, कफ भी कम हो जाता है और फिर ब्रीदिंग एक्सरसाइज आप ठीक से करने लगते हैं। तो इस सावधानी को एकदम करना है ठंडा के दिनों में, या जब भी आपको लगे कि आपका नाक जाम है, जब भी आपका लगे कि आपका सही तरीका से आप सांस लेने में आपको दिक्कत हो रहा है, ब्रीदिंग तो नाक से ही करना है, तो जब भी आपको लगे कि नाक खुला नहीं है, बढ़िया से ब्रीदिंग नहीं कर पा रहे हैं, तो आप इस उपाय को कर सकते हैं। इसके साथ साथ ठंडा के दिन में स्पेशली, उसे मैंने तो सभी को बताया है कि चिल्ड वाटर नहीं लेना है। हम तो अपने प्रिस्क्रिप्शन में भी लिख के भेजते हैं कि दही, केला, ठंडा चीज, जो भी ऐसा खाद्य पदार्थ, जो भी ऐसा आहार विहार आपका जो आपके कफ एंड कोल्ड को बढ़ाए, ठंडा को मैंने कफ को आपके बढ़ाए, सर्दी पैदा कर दे, रनिंग नोज पैदा कर दे, कफ पैदा कर दे, खांसी पैदा कर दे, उससे आपको बचना है। ये कंप्लीट साइंटिफिक है। ये जो नहीं मानता है उसको समझ में नहीं आ रहा है। ये कंप्लीट मेरा आयुर्वेदा साइंस कहता है कि स्टैमरिंग जो है वो कफ वातज बीमारी है। कफ बढ़ता है तो स्टैमरिंग बढ़ता है। आप खुद देखिए, जैसे सर्दी खांसी आपका बढ़ जाएगा, नाक जाम हो जाएगा, कफ बढ़ेगा तो देखिएगा कि गला फंसने लगा, आपका आवाज भी फंसने लगा, चौकिंग बढ़ गया। तो ये दिखाई देता है। इसलिए ठंडा के समय में अपने कम से कम ब्रीदिंग को सही रखने के लिए मस्टर्ड ऑयल का प्रयोग दोनों नाक में 2-2 बूंद, हम तो कहेंगे कि रोज किया कीजिए, या 1 वीक तो कम से कम कीजिए कि नाक एकदम साफ रहे और आपका कम से कम ब्रीदिंग सही तरीका से आप करते रहे। बाकी जो मैंने बताया है कि स्टैमरिंग क्योर पाउडर मेरा जो दवाई है वो एकदम मिराकुलस है। ब्रीदिंग एक्सरसाइज करने के जस्ट बाद 3 ग्राम मेडिसिन सुबह शाम गाय का घी में खाना है। गाय का घी को हल्का सा हीट किया जाता है कि जिससे वो पिघल जाए, उसमें दवाई डाल के थोड़ा पेस्ट बना के उसको चाट लिया जाता है और थोड़ा सुसुम पानी, माइल्ड हॉट वाटर, उसको पी लिया जाता है, जिससे कि पेट में चला। थोड़ा सा 1-2 दिन तक लगता है कि थोड़ा सा दिक्कत जैसा, फिर बाद में सेटल हो जाता है। तो ये सारा प्रोसेस कीजिएगा तो कहीं कोई कारण नहीं है कि 100% इस बीमारी से आप छूट नहीं जाएगा। आई रिपीट, स्टैमरिंग एक रोग है। स्टैमरिंग
एक बीमारी है, कोई दुनिया भर के कोई कुछ भी कह दे, ये कंप्लीट साइंटिफिक है, ये कंप्लीट प्रूव्ड है। अपने पर मेरा ये प्रूव है, मेरा सैकड़ों हजारों दोस्तों, मेरा स्टेबलर फ्रेंड पर ये प्रूव है कि ये इस टेक्निक से हमेशा के लिए स्टेबलिंग एकदम कंप्लीट ठीक हो जाता है। जस्ट थोड़ा पेशेंस रखना है, ठंडा से थोड़ा बचना है, और जिसका जितना ज्यादा सेवरिटी होगा, मान लीजिए कि किसी को और पहले स्टैमरिंग है, उसके माँ बाप को भी स्टैमरिंग है, उसके जेनेटिकली है स्टैमरिंग, तो कुछ उसमें टाइम लगता है। इसलिए वैसे स्टैमरर मेरे दोस्त जिनके घर में और किसी को स्टैमरिंग हो, खास करके उनके क्लोज में, जैसे कोई भाई के हो, उनके माँ को, उनके बाप को, उनके दादा के हो, उनके पिछले जनरेशन में स्टैमरिंग हो, उनका भी स्टैमरिंग निश्चित रूप से स्टेटमेंट से ठीक होता है, लेकिन कुछ में टाइम लगता है। ऐसा भी हो सकता है कि डबल टाइम लग जाए, 3 महीना के बाद 6 महीना लग जाए, लेकिन मेरा गारंटी है कि वो भी ठीक होते हैं मेरे यहाँ, और एकदम ठीक हो जाएंगे। जस्ट इस सारा काम को करना है। ब्रीदिंग एक्सरसाइज हम हमेशा कहते हैं कि स्टैमरिंग ठीक होने के बाद भी आपको करना चाहिए। ब्रीदिंग एक्सरसाइज स्टैमरिंग ही नहीं ठीक करता है, स्टैमरिंग तो ठीक करता ही है, साथ में आपको बहुत कुछ, आपके पूरा पर्सनालिटी को चेंज कर देता है। जो मैंने ब्रीदिंग एक्सरसाइज बनाया है, स्पेशली ब्रीथ होल्डिंग होगा ना, और साथ में दवाई का रोल, दवाई आपको सिर्फ प्राइमरी लेवल पर खाना है। जब तक आपका 100% स्टैमरिंग जब आपका ठीक हो जाए, तो हम दवाई धीरे धीरे करके टैपरिंग करके उसका डोज को खत्म कर देते हैं। लेकिन उसके बाद भी कहते हैं कि ब्रीदिंग एक्सरसाइज आप करते रहिए, उसको आप करते रहिए, उसको अपना जीवन का उसको पार्ट बना लीजिए। फिर कभी भी जीवन में आपको लगेगा नहीं कि हम पहले भी थे स्टैमरिंग, यू विल बी सो फ्लुएंट। ब्रीदिंग एक्सरसाइज को करते रहिए। दवाई तो हम बंद कर ही देते हैं, टैपरिंग करके बंद कर देते हैं। दवाई का तो कोई वैसे भी साइड इफेक्ट नहीं है, ये आपका कंप्लीट हर्बल मेडिसिन है, इसीलिए इसको कीजिए और स्टैमरिंग से मुक्ति पा लीजिए। ओके, थैंक्स।